हेलो गाइस, एक नई चीज़ बता रही हूँ। हमारे यहाँ ना राजस्थान में, हमारे गांव में है ना, जिसको खांसी आती है ना, तो ज़्यादा खांसी आती है और ठीक नहीं होती है ना, तो ये जो जानवर दिखाया ना, उसको धीरे से पकड़ के है ना, होठों पे टच करके उसको छोड़ देते हैं, तो है ना खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। हमारी दादी है ना, मेरे भाई के लड़के मेरे लिए बहुत किया ऐसे, और खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। हमारे यहाँ ना राजस्थान में उसको गद्दा बोलते हैं। आपकी साइड क्या बोलते हैं? कमेंट करके बताना आप।